यूट्यूब चैनल में फ्री फायर की वीडियो लेके आ गए हैं। तो भाई चलो आज हम देखते हैं क्या करते हैं आज हम। चलो गाइस हम तो सीधे देख रहे थे। चलो गाइस आज हम करते हैं गाइस कौन सा मैच है आज हम मतलब लॉन्ग का। ये बहुत अच्छा मैच है। ये मैंने बैक मार दिया था। चलो गाइस इसमें बहुत ज़्यादा मज़ा आएगा। 4 बजे तक भी खेलते हैं। 4 बजे तक ये रंगा हेडशॉट अपने अवार्ड गाइस हेडशॉट इस वीडियो के लिए लाइक और सब्सक्राइब कर देना गाइस। प्ले राउंड में वहाँ पे जीत गए हैं और हमारा 5th राउंड। चलो इस साउंड के साथ मेरा नाम आता है यार। मैं कल आपका सपोर्ट करती हूँ। हार गए हैं।
गाइस मैं जीत चुका हूँ। चलो गाइस चलो गाइस भाई साहब भाई ये हर शहर वो बोल रही है ये ना देख गाइस। चलो गाइस फर्स्ट मंथ को आप लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लेना गाइस। गाइस मुझे इस वीडियो में चाहिए 1K लाइक चाहिए भाई। जल्दी कर लो भाई। भाई मैंने आज ही देखा मेरे सब्सक्राइबर गाइस 8 थे भाई। आप लोग भाई क्या कर रहे हो भाई? वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लो भाई। मेरी गेम भी थोड़ी बहुत अच्छी नहीं है तब भी कर दो भाई। तब भी कर दो भाई। ये देखो आज मैं शहर में टॉप मेरे पैसे नहीं है अभी बैंक का होगा। अभी मैं कल परसों जाऊँगा अभी बैंक अकाउंट में। ये बस चलो बस वही बैंक के डाल देते हैं गाइस। ये तो करने का थोड़ा बहुत मुश्किल हो सकता है गाइस। चलो गाइस वीडियो को लाइक को शेयर ना कुछ की साथ में ये तो हम इसको ऊपर की तरफ कर सकते हैं गाइस। प्लीज शेयर कर दो भाई। मजा आपने जल्दी गाइस यार आता है गाइस मेरी थोड़ी बहुत मैंने इम्प्रूव कर ली तो गाइस मुझे इसमें इम्प्रूव करनी चाहिए। तो गाइस मैं गेम पे कैसे इम्प्रूव करूँ भाई? ये नीचे कमेंट में मैं कैसे इम्प्रूव करूँगा। चलो गाइस फैक्ट्री में हम जा सकते हैं। फैक्ट्री में बनने वाला काम है गाइस। फैक्ट्री में गाइस बनने वाला काम है गाइस। के में बनने वाला काम है ये सब कुछ डाल नहीं होगा सही हो सकता है इसमें काम ये बीज में भी हो सकता है थोड़ा सा लेकिन हो सकता है और थोड़ा सा काम करेगा बस स्कैनिंग सीखते रहेंगे बस थोड़ी देर के लिए सीखते रहेंगे गाइस। बॉडी बन गया ठीक है गाइस। ये ओके जून से ये ना क्लास को में जून से बैठने लगी है। यार मेरे पास बहुत अच्छी सी कंपनी है बस में लूट बो मिले वैसा होने देखो वैसा वो तो साउंड वैसा मुझे कोई वैसा बनने वाला काम बनने वाला काम नहीं करना है। मस्त है तो बस जाना मुझे को लाइक बोल के दूर घर को आएगा गाइस। भाई यहाँ पर बन रहा था मुझे
मीठा बड्डा रखा तो मैं भागता गया। हम भाई गोल्ड 2 पे ही बैठेंगे। आज हमारी गिल्ड को डर रहा है फ्री फायर में रैंक पुश। ये आज का मिनट है। तो गाइस पहले मैं तो गाइस हमने वो रखा गाइस, ये देखो गाइस ये निंजा टेक्निक नहीं लगा रहा हूँ तो गाइस है भाई आपको विजिट करना तो वीडियो को लाइक चैनल को सब्सक्राइब कर लो। तो गाइस ये भी आ गया गाइस इस चैनल में 5000 1 के लाइक कर दो गाइस इस चैनल के होने चाहिए 1 के या 2 के लाइक होने चाहिए इस चैनल पे गाइस। गेम खेल पाऊंगा जब मैं लेकिन भाई आ चुका है गाइस। चलो चलो गाइस चलो और चुप करो यार मेरी वीडियो चल रही है, चुप करो। हाँ चलो गाइस इससे माफी चाहता हूँ गाइस। घर में कल प्रॉब्लम भी चल रही है हमारे लोगी गाइस हमारे पास। चलो गाइस एक बंदा उधर से ड्रॉप ला रहा है अभी। अब हम चलते हैं अभी। ये कहाँ से भाई ये बंदा आ गया भाई ये फेक भाई लोग एक बंदा आ गया इधर से। आवाज भाई कहाँ से आने लगी गाइस? सुन तो वही गाइस इधर से एक बंदा आ रहा है भाई मेरे पास शॉर्ट रेंज की गन हो सकता है थोड़ा बहुत मामला जैसे। आज मैं चल नहीं सकता। चलो बस अरे यार भाई हम तो मर गए भाई हमारा माउस लग गया बड़ा। चलो गाइस ये तो गाड़ी फट गया था गाइस। ये बहुत अब कौन सा बंदा है गाइस? अब हम बड़ा मेरे ख्याल लेते हैं तो इसको मैं आपको सामने तो गाइस चलो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर दो। अभी गाइस अभी अपलोड करने में ही अभी टाइम लगेगा। हमारी वीडियो आ जाएगी 12:30 में, 12:30 बजे तक आ जाएगी मेरी वीडियो शायद। और कितनी देर तक चल लेगी ये वीडियो? चलो गाइस थोड़ी सी भी हमें 2 भी गाइस अब वही नहीं चला पड़ सकता था।
तो देख रहा है उसको डैमेज दिया मैंने पता भाई, इसीलिए भाई चैनल सब्सक्राइब कर गाइस। एक हो गया हूँ अब मेरी बढ़िया गाइस। गाइस आज मैं आपको घंटे भी दिखा देता हूँ गाइस। अपने गाइस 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 अभी घंटे में देखेंगे गाइस। मैं आपको भी घंटे दूँगा लेकिन प्रो वाले घंटे हाँ तो भाई देखो हाँ ये कभी कभी गाइस मैं भी हार जाता हूँ भाई। भाई वन टाइम में भाई लोग भाई कितनी गाय बहुत पापड़ बनने पड़ते हैं मैं क्या बता दूँगा आपको। बस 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 कभी मेरा फ़ोन में बिल्कुल लैग नहीं होता है। गाइस गाइस ये तो बड़ा था वो अंदर गाइस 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 मैं आपको सुन भाई ये उनको तो पड़ा था गाइस। ये मैं गाइस अभी नहीं पड़ा तो ये मिनट पड़ जाता है गाइस। इसके लिए चलो को स्पाइक हो वीडियो इसके लिए गाइस इसके लिए कर दो गाइस गाइस तब के लिए कर दो भाई। चलो भाई ऐसा मैं थोड़ा बहुत गेम बनाना गाइस अब ये बन चुकी बस गाइस तो मैं आपको शायद दिखाऊंगा ऐसे मैं आपको कर सकता हूँ बिकॉज एक कपड़ा नहीं बड़ा ये गाइस का स्किप कर रहा था मैं बड़ा नहीं मैं क्या कर गया गाइस गाइस पर मैंने अच्छा खेला था पर भाई सभी इसके लिए गाइस अभी बहुत ज़्यादा बुरा होएगा गाइस। थोड़ा सा भी गाइस मैं हार चुका हूँ गाइस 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 तो मुझे इतना जिताना पड़ेगा मैच को बस मैच को जिताना पड़ेगा दो तो ले आ सकता हूँ गाइस का ये जित लूँगा ये कौन सी गन होगा ये करो सोचो बॉयस भी कर अभी मैं कुछ कर सकता हूँ तो मैं जीत सकता हूँ वैसे भी मैच पॉइंट पर आ गया गाइस अभी मैच पॉइंट पर आ गया। थोड़ी बहुत हम कैंपिंग करते हैं थोड़ा बहुत जैसे भाई आ नहीं पा रहा मैं जैसे हम दूसरे थोड़ा थोड़ा डैमेज तो है गाइस मेरी हेल्थ होगी भाई गाइस ये तो कोई रखी नहीं अरे गाइस भाई लोग हम हारते हुए एक सनी का मैच हम हारते हुए गाइस जॉनसन मैंने गाइस अभी हम वन टैप मारा था गाइस उसके लिए भाई प्लीज से लाइक कर दो गाइस उसके लिए मैंने बहुत पापड़ बेले थे गाइस मेरे को यही बोल के दिया गाइस तो गाइस मैं सोच रही हूँ इस चैनल के मैं हॉर्नर में वीडियो बनाऊंगा इसका मैं सोच रहा हूँ गाइस जब मैं बनाऊंगा गाइस हॉर्नर वीडियो मुझे ज़्यादा व्यूज़ आएंगे मुझे लाइक ज़्यादा बनेंगे गाइस नीचे कमेंट में बोलो हम बनाए हॉरर वीडियो से नहीं तो अभी कल मैं देखूंगा शो गाइस मैं कर सकता हूँ। चलो गाइस इसमें पहले मिनट में देखते हैं गाइस ये थोड़ा बहुत ये मेरे लिए आसान नहीं हो सकता गाइस सामने बंदा थोड़ा बहुत नूम दिख रहा है नहीं पड़ा गाइस पड़ सकता है गाइस
गाइस हम पीछे से चलते हैं गाइस। भाई ये तो बड़ा क्लास है गाइस। भाई साहब भाई इसके लिए लाइक कर दो भाई साहब। भाई क्या ही ओपी भाई वन टैप पड़ा भाई। चलो भाई इस वीडियो को लाइक नहीं पड़ेगा गाइस। थोड़ा बहुत गेम मुश्किल हो जाएगा मेरी भी हेल्थ भी कट जा रही है भाई। मैं कुछ नहीं कर सकता गाइस। गाइस बहुत सकते गाइस जो भी हो सकता गाइस बंदा बहुत हो सकता गाइस। तो मैंने भी मन किया गाइस भी हो सकता है। अरे भाई पता नहीं क्या भाई नूबड़ा कैंपिंग कर रहा था भाई। चलो भाई हम बहुत जन कहीं कुछ हो गया भाई। वो देखते हम कौन सी बंदे हैं हमको नहीं पता। ये देखो गाइस काफ देखो कैसे लग रहा है। ये किसका स्कार्फ है वो भी नहीं कमेंट में लिख देना गाइस। ये किस गोल्ड का स्कार्फ है गाइस। गोल्ड के गाइस सब पर किसका ये गाइस ये गाइस इसमें जल्द कर दिया गाइस। कैसे हो सकते कैसे भी तुमको भी पढ़ सकते गाइस। मुझे करते गाइस तुम गाइस बहुत लोग वही ये मैंने गाइस में पीछे क्या नहीं थी सोच रहा ये बंदा पर हम पर रिस्क लेके पीछे चल गए। उसके भी पीछे चल गए गाइस। गाइस ये तो आप सोच रहे हो मैं ही कैंपिंग कर रहा हूँ। बस नहीं मैं नहीं कैंपिंग कर रहा हूँ बस। ये बंदा कैंपिंग कर रहा है बस। ये लगी थी भाई। बॉय लोग मेरी गन फ्री लोडिंग में लगी थी भाई। मेरी ये गन ये रीलोडिंग में लगी थी। वही मुझे भागना पड़ेगा। तो गाइस इसने मुझे माफी का मौका नहीं दिया। अब हम गाइस सब क्या करें बस 1 वर्सेस 3 हो गया गाइस। सिंपल है ये टीम चुकनी पड़ेगी गाइस जीतने के लिए। गाइस अब हम क्या करें गाइस। अब अभी उनको 3 चाहिए गाइस जीतने के लिए। तो उसका भी हो गया 1 में से ही। गाइस अब हम क्या कर सकते हैं गाइस। ये तुम ये अरे भाई लोगों भाई अब 1v4 हो गया गाइस। ये बंदा मुझे बहुत आसानी से ये हरा सकता है गाइस पर मैं नहीं हूँ। पर गाइस अब आपने मेरा असली जुबान नहीं दिखेगा गाइस। मुझे सिटी का गाइस मुझे सिटी का बस आ गया मेरे सामने। देखो ये बॉयस एक भी डैमेज नहीं खाया पर मैं ये सामने क्या नहीं सोचिए। अभी हम उसको देते हैं। अरे गाइस हमारी गन दूर से थी गाइस। तो गाइस हम इस मैच को हारते हुए गाइस अब है हमारा लास्ट लॉन्ग वुड। तो गाइस हमारा ये लास्ट लॉन्ग वुड मैं लेने जा रहा हूँ भाई मैं ना भाई इतना देने में खेल सकता गेम भाई लोग भाई मैं इतने देर में नहीं गेम खेल सकता। मुझे भी एक डिसीज़ है ये भाई फ़ोन में नहीं इतना देर देखना है बस।
वही लोग ये क्या आने लग गया भाई, वही लोग खुद से बैक हो गया भाई। ये आ गया, ये क्या हो गया था गाइस? गाइस ये अभी ये क्या हो गया था गाइस? गाइस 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 मेरी लैग होने लगी है गाइस गाइस ऊपर से बंदा अच्छा ठीक ठीक ठाक है। नहीं पड़ेगा भाई। ये सामने आ गया भाई। पहले राउंड में जीतने के लिए मोड़ करेंगे। गाइस अब बेइज्जती का बदला हम लेंगे। बस ऐसे गाइस ओपन द हेडशॉट गाइस। बाय बाय भाई लोग, हम बेइज्जती का ये बदला ले लेते हैं गाइस। करें चलेगा गाइस फिर से अभी गाइस के थोड़ा सा हम दूर हो जाते हैं तो अच्छा रहेगा गाइस। तो ये कैसे कर रहा है ब्रो? बजंग वही पर गए बोलो भाई को दिया भाई। आई ओपन द चैट ब्रो भाई। भाई हम बेचते क्या बोला, हम जोड़ लेते हैं गाइस। गाइस ये नहीं मैं गाइस गाइस मेरा क्लिक ताकत गाइस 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 मैं बहुत ज़्यादा था गाइस। गाइस मैं अच्छा नहीं खेल सकता जब मैंने मुझे कहा है तो आप हाथ से कुछ करो। तो गाइस एक हो गया इनका भी एक हो गया। हमारे भी 3 रन, हमको कोई 2 रन चाहिए, इनको भी 4 रन चाहिए। 3 के लिए हमको ये 2 हम तो गाइस हम ये चक लेते हैं तो ये चक लेते हैं गाइस। तो गाइस हमारी बैटरी थोड़ी डेड होने लगी है गाइस। तो गाइस हम स्पीड में यही रोक सकते हैं गाइस। गाइस वनडे प्लान का होता है गाइस। गाइस गाइस मुझे तो गाइस ऐसे लग रहा है गाइस इसको डेडिकल से मार दिया गाइस हमको। हमने इसको गाइस हमको एक राउंड चाहिए देने के लिए गाइस। अब गाइस अभी ये भी जीत सकता है गाइस, अभी कुछ नहीं पता गाइस। चलो गाइस ये हम रखते हैं गाइस, रख लेते हैं गाइस। अभी मेरी थोड़ा डैश लग रहा है गाइस। भाई ओनली डैश निकल जाएंगे अब हम रखेंगे गाइस। इसमें थोड़ा बहुत डर लग रहा है गाइस अभी। वो गेम तो भाई लोग ये तो क्या भाई क्या शॉप पे बनता है भाई। इसके साथ हम इसमें कुछ जीत गए और ये वीडियो गाइस यही तक थी भाई। वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब भाई जरूर से।